Hello everyone, so today Exhibition Showcase team is here at 28th edition of Delhi Book Fair, which is happening from 7th to 11th of August 2024 at Bharat Mandapam, New Delhi. So this year's Delhi Book Fair theme is Global Influence of Indian Books. The entry is free of cost, so anyone who is interested in books and literature, this show is a must visit for them. So let's go inside and see what all the exhibitors has to offer. With Mr. Vivekanand, the Deputy General Manager of ITPO. First of all, sir, many thanks to you for speaking with Exhibition Showcase. Thank you, ma'am. Welcome. Please tell us about this. Ma'am, 20th edition of Delhi Book Fair, Stationery Fair, is being organized by India Trade Promotion Organization with the support of FIP, Federation of Indian Publishers. ITPO has been organizing this event for since long, and this is a very good event for students, book lovers, publishers, and it's free. Entry is free. The timings are morning 10 to 6 here. There are a lot of schools who are participating, like Indraprastha Global School, APJ School, Modern School Barakpur. Various schools are coming, participating. Various other societies are having painting competitions and other aspects. Book release functions, authors' corner are there. So there are a lot of activities in the field of books and related industry in it. So Independence Day is also approaching, and the theme this year is Global Influence of Indian Books. So how this theme has been chosen? Yeah, because you know, there is a today the world over, you have a influence of Indian books of all areas, you see, and Western people are really being attracted to the books written by, you know, Indian authors, and a lot of scriptures, books, scientific materials, and various samhitas and all are being, you know, the focus of in the world around. Gita itself has taken a lot of, so a lot of books are being catered to in this fair, and world over there's a attraction for this. That's why a theme has been chosen there. Rabindranath Tagore's books and all, novels all are always you know, a big attract for people, so that's why it has been there. जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक्सक्लूसिव स्पीचेस का कलेक्शन है प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर की. देन वी हैव सर्टन मतलब गुड बुक्स ऑन आर्ट एंड आर्किटेक्चर. वी हैव बुक्स ऑन चिल्ड्रंस लिटरेचर. ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पब्लिकेशन है, सो हमारी किताबें हर जॉनर को टच करती हुई. रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है, लोगों के पढ़ने की जो इंटरेस्ट है वो वापस से डेवलप हो रहा है. डेफिनेटली जितने लोग आ रहे हैं, मुझे ऐसा लगता था किंडल पे स्विच कर दिया होगा, बट आई एम प्रेटी श्योर फिजिकल बुक्स की मार्केट अभी भी बहुत बड़ी है. सिंस लास्ट 4-5 ईयर्स मैं यहाँ पर हूँ, बट ऑर्गेनाइजेशन हमारी बिफोर इंडिपेंडेंस से काम कर रही है, सो वी हैव एम्पल अमाउंट ऑफ अथॉरिटी टू से दैट कि हाँ, लोगों का पढ़ने में इंटरेस्ट काफ़ी है इस वक्त. संजीव गुप्ता, एपीसी बुक्स. हम लोग मैम लास्ट 80 ईयर से पब्लिश कर रहे हैं बुक्स की, जो हमारी जनरल बुक्स भी आती हैं और क्लास 1 टू 12 की सभी बुक्स आती हैं हमारी. ऐसे बुक फेयर लग रहा है, कंटिन्यू हम लोग लगातार पार्टिसिपेट कर रहे हैं, अच्छा रिस्पांस रहता है. हमारे ऑल ओवर इंडिया टीम है, हमारी स्कूल बुक्स आती है मैक्सिमम, बच्चों के लिए आती है क्लास नर्सरी टू 12th. इवन कुछ यूनिवर्सिटी आती है, दिल्ली यूनिवर्सिटी की बुक्स भी आती है हमारी, हरियाणा की भी आती हैं बुक्स. मैम अजित कुमार सिंह फ्रॉम रूपा पब्लिकेशन. हमारे पास जो है जनरल बुक्स है, मोस्टली फिक्शंस, नॉन फिक्शंस, क्वेज, जनरल जनरल फिक्शंस, चिल्ड्रन लिटरेचर और हिस्टोरिक बुक्स है हमारे पास अवेलेबल है. और यहाँ पे काफ़ी मतलब कि आज थोड़ा मतलब कि रस काफ़ी अच्छा है, सीरियस बायर आज आ रहे हैं यहाँ पे. एक्सपेक्टेशन है कि और मतलब अच्छा रहेगा, मोस्टली अच्छा ही रहेगा जी. हमें तो हो गया अप्रॉक्सीमेटली मतलब कि 30 ईयर से ऊपर हो गए मैं एग्जीबिटी करते हुए. फैशन का स्टॉल है जो दिल्ली बुक फेयर में पिछले जो है 7-8 सालों से हम लोग जो यहाँ पार्टिसिपेट कर रहे हैं और हर साल लगाते हैं.
हमारी टोटली कंपटीशन की बुक्स आती हैं। यूपीएससी में नंबर वन पब्लिशर हैं हम, जो है जेई की, नीट की और क्लास 10th और 12th के सैम्पल पेपर, शॉर्ट पेपर ये पब्लिश करते हैं। और भी जनरल एग्ज़ाम जैसे रेलवे, बैंकिंग, एसएससी, उन सब के एग्ज़ाम्स के लिए भी हम बुक्स जो है क्वेश्चन ईयर्स पेपर्स निकालते हैं जो है। और बाकी ये कंपनी दिल्ली बेस्ड है और हमारा हेड ऑफिस ओखला है। जो हमारी जो ओनर हैं इनकी बहुत पहले जो है क्लास 12th उन्होंने केमिस्ट्री आती थी ओ पी अग्रवाल, वो हमारे फाउंडर डायरेक्टर हैं और उन्हीं की ये कंपनी है। 23 इयर्स पुरानी कंपनी हो गई है मार्केट। हमारा जो पब्लिकेशन है वो एवरग्रीन पब्लिकेशन इंडिया लिमिटेड के नाम से है और हम जो है ना यहाँ पे स्कूल बुक्स CBSE ICSE बोथ दोनों कवर अप करते हैं और मैथ्स और SST साइंस और इंग्लिश। मैथ का तो बहुत स्पेशलाइजेशन है और साइंस का भी। मैथ का क्या स्पेशलाइजेशन, जैसा 1 to 5 में, 1 to 5 का फर्स्ट सेकंड थर्ड तक एबेकस भी है, लैब एक्टिविटी भी है, मेंटल मैथ भी है और उसमें IMO इंटरनेशनल मैथ्स ओलंपियाड के क्वेश्चंस भी इंक्लूड किए हैं। फिर 6th, 7th, 8th में भी इस तरह से ही मैथ ओलंपियाड और दूसरा उसमें लैब एक्टिविटी, मेंटल मैथ और उसके साथ में सिल्वर जोन का होता वो भी ऐड किया हुआ। और थोड़े से जो IIT के वार्म क्वेश्चन होते हैं, जो चैप्टर सेम होता है लेकिन उसके IIT के जो वार्म क्वेश्चन है वो भी उसमें इंक्लूड किया। इस तरह से हमने साइंस में भी, साइंस का जो साइंस ओलंपियाड फाउंडेशन होता है और पूरी CBSE का जो कवरेज होता है और NCERT एग्जाम्पलर का, वो उसमें सब कुछ इंक्लूड होता है हमारा। हाँ, पिछले 20 साल से हैं, कंटिन्यू यहाँ पे है।